ये बाबा धनसर जी है, यहाँ पे दर्शन करो। ये लो, ये अंदर के लिए हमने रखा है, ये खा ले प्रसाद खा ले भाई बड़े तरीके से। यहाँ पे कुछ छोटे छोटे सब्सक्राइबर मिले हैं, ये पूछ रहे थे कि भाई साहब का चैनल कौन सा है, तो मैंने बता दिया कि बीएड बैकपैकर है, तो इनकी भी फ़ोटो आएगी। कह रहे हमारा भी ले लेना, यूट्यूब में वीडियो आएगी। मैं चलो आपकी भी आएगी। ये महादेव जी है, दर्शन कीजिए बाबा धनसर के मंदिर में, महादेव जी की गुफा। उतर तो रहे हैं, बाद में कह के कह रहे भाई अब चढ़े कैसे है। ये शिव जी की गुफा है, अब यहाँ जाएंगे, जल चढ़ाएंगे। हम एक जगह चाय पैटी खा रहे थे, भूख लग रही थी, तो ये ढाबा रोके थे, ये ट्रक वाला ढाबा। अचानक देखा ये भाई साहब पता नहीं कहाँ से आ गए। गुड मॉर्निंग सभी को। तो आई होप सभी अच्छे होंगे। तो कल वाला ब्लॉग देखा होगा जिसमें मैंने पूरा आपको यात्रा का दिखाया था, कल कैसा शेड्यूल था। और रात को मैं तकरीबन 9 बजे नीचे आ गया था अपने रूम पे, तो ब्लॉग नहीं वहाँ पे एंड किया था, तो समय वो मैंने रास्ते बता दिया, तो ब्लॉग वहाँ पे मैंने एंड नहीं किया था, तो रूम में आ गया था। उसके बाद अब आज का दिन है, नया दिन। अब देखते हैं कि आज का दिन कैसा हो रहा है। तो गुड मॉर्निंग तो कर लिया, हालांकि रूम चेकआउट कर दिया। एक सेकंड फ़ोन आ रहा है। तो रूम तो चेकआउट कर दिया है, सारे मतलब सामान वगैरह हमने यहाँ पे रख लिए अपना। अब जाएंगे गाड़ी में सामान रखेंगे। सारे लोग चले गए, सिर्फ मैं और एक भाई रह गए। तो अब गाड़ी में सामान रख के उसके बाद थोड़ा प्रसाद वगैरह लेंगे, फिर उसके बाद आगे का देखते हैं कहाँ जाना है। कुछ नहीं पता, प्लान डाइसी सही है। अब देखेंगे, जहाँ भी जाएंगे बताता रहूँगा। तब तक के लिए मिलते हैं। तो यहाँ गाड़ी हमारी खड़ी थी और एक गाड़ी ये खड़ी, धूल से सन गई है पूरी। अपनी गाड़ी में सामान रख दिया पूरा। अब यहाँ से कुछ ब्रेकफास्ट करेंगे, बाहर ही है ये देखो यहाँ पे। तो फिलहाल अभी 2 आलू के पराठे बोले, वो सब तो करके चले गए, नाश्ता वगैरह। 2 आलू के पराठे खाएंगे। वहाँ से निकलने के बाद अब आया थोड़ा प्रसाद लेने के लिए। तो हालांकि प्रसाद हमने ले लिया है, जिसमें हमारे ये 2 बैग है। ये जाएगा मुंबई हमारे नीलेश भाई के लिए। तो सॉरी हाथ आ रहा है। और ये मेरा बैग है, बाकी सबने बैग कर लिया। और ये अखरोट खा रहे हैं। अखरोट क्या बताऊँ, मानो बताओ। तो अभी पैसा पैक करके फिर निकलते हैं। अभी भी कुछ नहीं पता कौन कहाँ जा रहा है। भाटिया साहब अपना बिल बनवा लो, भाई साहब आ जाओ, लेट हो रहे हैं। चलो। तो जी प्रोग्राम कुछ ऐसा बना है कि अभी कहीं नहीं जा रहे, अभी जा रहे सीधा घर, क्योंकि ये सब गए थक सारे और कह रहे हैं भैया हालत नहीं कहीं जाने की। मैं कहा चलो फिर घर चलते हैं, फिर आगे देखेंगे क्या करेंगे। तो अभी फ़िलहाल कटरा से निकल चुके हैं और ड्राइव कर रहे हैं। और फिलहाल कुछ सामान रह गया है, इनको कुछ शॉपिंग वॉपिंग करनी है। पर्स वर्स ये ले रहे हैं और दीपू भाई अपना लेने जा रहा है आम पापड़। तो अब हालांकि हमने तो सब शॉपिंग वगैरह कर लिया, दर्शन वगैरह कर लिया। तो अब सीधा गाड़ी यहाँ से लगाएंगे अपने घर फरीदाबाद। अभी घर जाते हुए प्लान कुछ ऐसा हुआ कि एक मंदिर है बाबा धनसर, तो वहाँ दर्शन करेंगे। प्रसाद वगैरह ले लिए और चल रहे हैं दर्शन करने। तो ये कुछ ऐसा है और नीचे की तरफ चलेंगे, दर्शन करेंगे, दिखाता हूँ आपको। फिलहाल ये कुछ रास्ता है और चलेंगे नीचे आराम से। कुछ शेड वगैरह बन गया बड़ी तरीके से, है ना। ये देखो सीढ़ी का नाम सुनते ही ना बैठ जाते। और पहले मैं आता था ना तो ये पूरी दुकानें कुछ नहीं थी, अब तो ये चाय वाय की दुकानें सब चीज़ें बन गई है, मैगी चाय वगैरह, और शेड वगैरह भी बन गए हैं। अरे नीचे भी लेंगे ना। यहाँ से एक तो नीचे नदी की तरफ जा रहा है रास्ता और एक झरना की तरफ जा रहा है। नदी की तरफ तो नहीं जाएंगे, हमें सिर्फ झरना की तरफ जाना है। वहीं झरने की तरफ जाएंगे, दर्शन करेंगे मंदिर में। उतर तो रहे हैं, बाद में कह के कह रहे भाई अब चढ़े कैसे है। अरे बंदर पत्थर मार रहा है। जामुन गिर रहे हैं, जामुन। हैप्पी पीछे हो जा, बाल पकड़ लेगा ये। तो भाई साहब पहुंच चुके हैं मंदिर के पास। ये रहा मंदिर, ये देखो यहाँ से मंदिर। फिर यहाँ पे जाना में दर्शन करने, और जूते वगैरह यहाँ उतार दिए हमने बाहर। तो बाहर जूते वगैरह उतार के अंदर मंदिर में दर्शन कर रहे हैं। और ये आपको लग रहा होगा कि भैया क्या है, ये भैया यहाँ प्रसाद छुपा रखा है बंदरों से। नहीं तो भैया हमसे पहले बंदर प्रसाद का भोग लगा देंगे। आजा आजा इधर इधर। हाँ, तो अंदर मंदिर की तरफ चलते हैं, दर्शन करते हैं। जय हो बाबा धनसर की।
तो भाई साहब यहाँ मंदिर ये रहा बाबा जी का, और वो शिव गुफा है, और ये कुछ झरना है इधर, आगे दिखाता हूँ झरना आपको, वाटरफॉल जो भी है अभी पूरा कवर कर रखा है यहाँ पे। तो यहाँ चलेंगे अंदर, बाबा जी के अंदर दर्शन करेंगे। तो शिव जी की गुफा में अभी जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। यहाँ से ये है महादेव जी की गुफा, यहाँ दर्शन करेंगे। आओ आओ चलो आओ चलो देख के सर बचा के सर ये गुफा है। एक एक करके चले जाना, अंदर जा नहीं पाएंगे ना, वो बंदर है। ये शिव जी की गुफा है, अब यहाँ जाएंगे जल चढ़ाएंगे, और ये सब लाइन में लगे हुए हैं। इन्होंने तो पूजा कर लिया, और ये भाई साहब और मैं रह गए हूँ पूजा करने के लिए। जल चढ़ाएंगे यहाँ महादेव जी को, उसके बाद आगे चलेंगे। ये देखो जो ये महादेव जी है, दर्शन कीजिए बाबा धनसर के मंदिर में महादेव जी की गुफा। साइड हो जाओ। यहाँ पे कुछ छोटे छोटे सब्सक्राइबर मिले हैं, ये पूछ रहे थे कि भाई साहब का चैनल कौन सा है, तो मैंने बता दिया कि बीएड बैकपैकर है। तो इनकी भी फ़ोटो आएगी, कह रहे हमारा भी ले लेना, यूट्यूब में वीडियो आएगी। मगर चलो आपकी भी आएगी। तो बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलके, ठीक है ना। सब्सक्राइब कर देना तीनों मिलके, ठीक है ना। ओके ओके चलो। महादेव जी के दर्शन कर लिए, जल चढ़ा लिया, प्रसाद चढ़ा लिया वहाँ पे। अब इस जगह जाएंगे बाबा जी के यहाँ दर्शन करने। बंद हो गया क्या? चलो खोलते हैं। चलो खुल गया। और ये रहे नंदी महाराज जी, बाबा जी के मंदिर में, बाबा दशरथ जी के मंदिर में जाएंगे अब दर्शन करने। यहाँ प्रसाद चढ़ाएंगे। बोलो बाबा दंतर की जय। चलो ये बाबा दंतर जी है, यहाँ पे दर्शन करो। अच्छा हाँ, ये मंदिर के अंदर का है, ये यहाँ के देवी देवता है। यहाँ पे दर्शन करो, यहाँ पे सारे बाबाओं का ये लो, ये अंदर के लिए हमने रखा है, ये खा ले प्रसाद खा ले भाई, बड़े तरीके से। दर्शन कर लिया, चलते हैं फिर आगे की तरफ, दिखाता हूँ फिर आगे का जैसा होता है। सर के दर्शन करने के बाद, प्रसाद चढ़ाने के बाद अब चल रहे हैं ऊपर की तरफ। अब सीढ़ियाँ चढ़नी है सारी लेके, एक सांस में आधा रास्ता कवर कर लिया, और सांस फूल के बैठ गए अब दोनों। बाकी वो दोनों धीरे धीरे वो देखो बाद में बना रहे। थोड़ी सी राहत लेते फिर चलते ऊपर। मैं तो भाई ऊपर आ गया, और ऊपर आके बैठ गया हूँ, थक के भाग के आया हूँ, सांस एकदम फूलने लग गई। और जगह दिखा दो कि जगह बैठा हूँ। देखो ये देखो ये देखो ये देखो क्या नज़ारा है, ये देखो। पानी की आवाज़ सुनाई दे रही होगी शायद। और यहाँ बैठे हुए हम चाय वगैरह पियेंगे, निकलेंगे सीधा घर की तरफ। सुबह से भाई सब कुछ खाया नहीं था, तो अब शाम हो गई, मतलब 6 बजे के आसपास। और 6 बजे आप एक जगह रुके ढाबे पे खाना खाने के लिए, और हालत सबकी ख़राब हो गया, सब भूख के मारे। और एक बंदा दिखाते हुए देखो, अरे नीचे ऊपर कैसे कर लिए, नीचे कर यार, ऊपर तो दिखाने दी ऐसे नीचे नीचे। अच्छा जी, ये साहब जी ऐसे हाँ, ये बैठ गए, देखो ठंड कैसे लग गया। और यहाँ ढाबे पे रुके, कुछ खाएंगे, को भी दवाई भी खानी है, भूख भी लग रही है और सर भी दर्द कर रहा है।
देखते हैं क्या मिलता है, खाते हैं। मेन्यू में दिखा दो क्या क्या है। ये मेन्यू है, पढ़ लेना भैया। बड़ी मुश्किल से खाना मिला, बड़ी मुश्किल से भाई साहब, जम्मू से ढूंढते ढूंढते यहाँ आ गए। यार था भैया वीडियो नहीं बनाया, मगर भाई भूख नहीं लग रही थी, वीडियो बाद में बना दी। खाली प्लेटों की बना दी थी, खाली प्लेट बना दी। आधी मतलब की बना लो ना। हैं? आधी मतलब नहीं यार इंसान है। इंसान है। तो ये आया अभी क्या, मलाई कोफ्ता, मलाई कोफ्ता, पनीर की भुर्जी, राजमा, दाल तड़का, रोटी। ये रोटी 3 मतलब तो आराम से लेंगे भैया रोटी अभी मत लाना, गरम। हाँ गरम गरम रोटी ले। चावल मंगाए क्या? Get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. हम एक जगह चाय पैटी खा रहे थे, भूख लग रही थी, तो ये ढाबा रोके थे, ये ट्रक वाला ढाबा। अचानक देखा ये भाई साहब पता नहीं कहाँ से आ गए। हाँ जी भाई साहब, वो कौन है पीछे? अभी बैठे चाय पार्टी खा रहे हैं। हाँ पैटी खानी है, अरे हैप्पी खा ले, बस बढ़िया पैटी है। क्यों? चाय पी ले, चाय भी बढ़िया है। अरे यहाँ पिए, अच्छी है। Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. चलो भाई अब दिल्ली में एंटर कर लिए, तकरीबन 4:20 हो गए हैं। और अभी दिल्ली का जो ये खाटू श्याम मंदिर है ना, वहाँ से पार किए, और ये पुल है। अब देखते हैं कितनी देर में घर पहुँचते हैं। सबको घर छोड़ दिया, अब जा रहा हूँ अपने घर। सुबह तकरीबन 5:30 बज गए हैं। सबको छोड़ते छोड़ते आते आते अब अपने घर पहुँचने वाला हूँ। यहाँ से ये देखो, ये गली में आ गया हूँ। अब अपने घर जाएंगे, उसके बाद पूरा दिन सोएंगे। तो ये वाला ब्लॉग यही एंड करता हूँ। आई होप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो पता है क्या करना है, लाइक जरूर करना है, सब्सक्राइब जरूर करना है। तब तक के लिए जय माता दी।